अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो है टोयोटा विज 2012 मॉडल है। इस इंजन में बहुत वाइब्रेशन है और गाड़ी चलते हुए भी जो गाड़ी में है चलते वक्त भी आती है वाइब्रेशन। तो बड़ा मसला है वाइब्रेशन का, बहुत वाइब्रेशन करती है और एसी पे भी करती है, वाइब्रेशन करती है। तो चेक करते हैं इसमें क्या मसला है। वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर वीडियो मिलती रहे। आज हम काम करेंगे टोयोटा विज का कि वाइब्रेशन क्यों करती है। हल्की जो है वाइब्रेशन इसके अंदर आई है ओरिजिनल। तो देखिए वीडियो। ये है जी टोयोटा विज 2012 मॉडल है। इसको आज चेक करते हैं कि ये वाइब्रेशन क्यों कर रही है, स्टेप बाय स्टेप। स्पार्क प्लग इन्होंने नए लगवाए हैं, ब्रांड न्यू, और स्पार्क प्लग ठीक है, इशन कोयल भी इसकी ठीक है। और इसका ऑक्सीजन सेंसर खोल लिया है क्योंकि गाड़ी की पिक मज़े की नहीं है और गाड़ी के अंदर बहुत वाइब्रेशन है। तो इन्होंने कैट भी साफ़ करवाया है, कैट साफ़ है। और ऑक्सीजन सेंसर साफ़ कर लेते हैं और इसको लगा लेते हैं। हमने इस दफ़ा शुरू किया स्पार्क प्लग से, ऑक्सीजन सेंसर, कैट से और फ्यूल पंप से। हमने बाहर निकाल लिया, फ़िल्टर खोल लिया है। फ्यूल फ़िल्टर इतना गंदा नहीं है। स्पार्क प्लग साफ़ कर लेते हैं। गाड़ी वालों ने फ्यूल फ़िल्टर वगैरह साफ़ करवाया हुआ है, कैट भी साफ़ करवाया है, फ्यूल फ़िल्टर भी साफ़ करवाया है, स्पार्क प्लग भी नए डाले हैं। मगर मसला इनका वहीं का वहीं है, मसला हल इनका नहीं हुआ। स्पार्क प्लग साफ़ हो गए, थर्ड बॉडी भी इन्होंने साफ़ कराई है, ऊपर से खुलवा के नहीं कराई। अब इसका एयर मास फ्लो सेंसर जो लगा हुआ पीछे बैक साइड पे, इसको खोल लेते हैं और इसको अच्छी तरीके से साफ़ कर लेते हैं। इसका साफ़ होना ज़रूरी है क्योंकि ये खुला ही नहीं है, साफ़ हुआ ही नहीं है। इसको अच्छी तरीके से कार्बोरेटर क्लीनर के साथ इसको साफ़ कर लेते हैं। फ्यूल फ़िल्टर गंदा है इतना नहीं है, इसका फॉल्ट नहीं है। फ्यूल फ़िल्टर का साफ़ नहीं, फॉल्ट नहीं है, ये साफ़ है। आप मास एक और फिट कर लेते हैं अच्छी तरीके के साथ। फ्यूल फ़िल्टर साफ़ हो गया इसका, देख रहे हैं आप, इतना गंदा नहीं था ये। इग्निशन कोयल और फ्यूल फ़िल्टर दोनों चीज़ें साफ़ हो गई, को फिट कर लेते हैं अच्छे तरीके के साथ। इसको बैठा के सही फिट कर लेंगे। अब हम आते हैं फॉल्ट की तरफ कि गाड़ी क्यों कर रही है वाइब्रेशन। ये 3 नंबर आप देख रहे हैं कोयल ग्रिप, इसकी जो जुगाड़ करके ये पिन डाल के इसको ऑन किया हुआ है, मगर ये फॉल्ट नहीं है, गलत है। ग्रिप भी ख़राब हुआ है क्योंकि अगर ये वायर से डिस्कनेक्ट होता तो इंजन एरर आता। इंजन एरर नहीं आ रहा है, मगर इस वायर की वजह से क्या होता है, कभी कभी गाड़ी करती है वाइब्रेशन। कभी सिग्नल सही मिलते हैं और कभी सिग्नल सही नहीं मिलते हैं। इंजन कोयल कभी काम करती है, कभी काम नहीं करती है और इंजन कोड भी फिर नहीं आता। मगर ये बन के आ रहा है, इसकी वायरिंग सही चेक करनी चाहिए आपको। ये देख रहे हैं आप, ये 3 नंबर इसका इंजेक्टर है, इसकी वायर भी मैंने हाथ आई हैं तो टूट गई हैं। आप लोग मुझे कहते हैं कि आप हमेशा वायरिंग निकालते हैं, वायरिंग के फॉल्ट होता है। आप देखें, आप पंप भी इन्होंने चेक कराया हुआ था, कैथेटर रेगुलेटर भी इन्होंने चेक कराया हुआ था, ऑक्सीजन सेंसर भी इन्होंने क्लीन कराया हुआ था। अच्छा जी, थर्ड बॉडी भी इन्होंने क्लीन कराई हुई थी। टोयोटा कंपनी से सारा काम इन्होंने कराया हुआ था, मसला हल नहीं हुआ। मसला किधर है, देखिए आप, मसला वायरिंग के अंदर है। ये मैंने सबसे पहले ये काम किया है वायरिंग का, बाद में बकाया चीज़ें मैंने चेक की हैं। यार चेक कर लूँ, गाड़ी बड़ी दूर से आई हुई है, कोई फॉल्ट ना जाए, मगर फॉल्ट तो था वायरिंग का ही। अब मैं इसके कनेक्टर चेंज करूँगा और जेन्युइन तरीके के साथ सब फिट कर दूँगा इसको, ग्रिप वगैरह लगा के पूरी वायरिंग। आप देखें ज़रा, ठीक है जी।
जब एक सिलेंडर काम नहीं करेगा तो 1 kR तो वाइब्रेशन करेगा। हल्की वाइब्रेशन इसके अंदर आई है ओरिजिनल, हल्की वाइब्रेशन इसके अंदर आई है ओरिजिनल। धड़ धड़ करना, बहुत झटके लेना वो गलत है। वो जब भी ऐसा कर रही हो तो आपको चाहिए कि आप इसके इग्निशन कोयल की वायरिंग, फ्यूल इंजेक्टर की वायरिंग, EGR की वायरिंग, केम सेंसर की वायरिंग, क्रैंक सेंसर की वायरिंग, मास से फ्लो सेंसर की वायरिंग, थर्ड बॉडी की वायरिंग, ऑक्सीजन सेंसर की वायरिंग, ये सब वायरिंग आप सही से चेक करें और अच्छी तरीके इसको टेप करें। ये क्या है, ये हल्की वाइब्रेशन इसके अंदर ओरिजिनल है, इसकी वाइब्रेशन की वजह से इसकी जो वायर है वो टूटती हैं। चलें या वायरिंग करते हैं अच्छे तरीके के साथ। माशाल्लाह जी, वायरिंग माशाल्लाह बेहतरीन हो गई है इसकी। हर ग्रिप अपनी अपनी जगह पे आ गया है। ऑक्सीजन सेंसर, थ्रॉटल बॉडी, फ्यूल फिल्टर, इसका कैटालिटिक कन्वर्टर सब चेक हो गया और फॉल्ट था इसकी वायरिंग के अंदर। अब एक यूनिट को अच्छी तरीके से बिठा लेंगे, फिट कर लेंगे इसको। ठीक है जी, अच्छी तरीके से फिक्स कर लेंगे। अब इंजन को करते हैं स्टार्ट और चेक करते हैं। माशाल्लाह काम मुकम्मल हो गया, गाड़ी इस टाइम स्टार्ट है। तो इसका अब जो है इसको क्या कहते हैं, कंप्यूटर स्कैन कर लेते हैं इसकी कितना काम किया है, कोड तो नहीं आ रहा। फॉल्ट इसकी वायरिंग में था।
फ्यूल फिल्टर साफ़ करना अच्छी बात है, कैट साफ़ करना अच्छी बात है, स्पार्क प्लग अगर ख़राब है तो आप चेंज कर दें, अच्छी बात है। एयर फ्लो सेंसर साफ़ हो जाए बहुत अच्छी बात है। थोड़ा बॉडी मुकम्मल खोल के क्लीन हो जाए, अच्छी बात है साफ़ करना। मगर फॉल्ट को पकड़ना भी ज़रूरी है। आप ये चीज़ें करने के बाद आपकी गाड़ी वहीं की वहीं हो तो फिर आपके काम को करने का फ़ायदा नहीं है। आप उसको फॉल्ट लाज़मी पकड़ें और पकड़ के ठीक करके गाड़ी के हवाले करें। इस तरह नहीं है कि आप इसी तरह गाड़ी दे दें। तो माशाअल्लाह इस टाइम इसका स्कैनिंग हो रही है, कोई फॉल्ट नहीं आ रहा। कंप्यूटर स्कैनिंग में माशाअल्लाह कोई फॉल्ट नहीं आ रहा अभी तक। माशाल्लाह आर नॉर्मल काम माशाल्लाह मुकम्मल हो गया। कोई कोड भी नहीं है, गाड़ी भी स्टेबल होगी माशाल्लाह, कोई मिसफायरिंग भी नहीं है। एसी सिस्टम इसका ऑन है, एसी सिस्टम इसका ऑन है, बेहतरीन कूलिंग कर रहा है और गाड़ी में कोई वाइब्रेशन नहीं है। हल्की सी इसके अंदर है वाइब्रेशन, वो आती है ओरिजिनल। वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज 5 टाइम क़याम करें, दूसरी की फिक्र करें। अल्लाह हाफ़िज़।